नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त गिरीश शर्मा, रियल एस्टेट कंसल्टेंट। आज फिर लीक से हटकर देश की एक जानी मानी हस्ती, प्रसिद्ध गीतकार, कवि, फिल्म निर्देशक, देश विदेश से हजारों सम्मान प्राप्त करने के साथ साथ भारत द्वारा दिए जाने वाले तीसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म भूषण से सम्मानित किए जा चुके एक ऐसे व्यक्तित्व की लिखी पंक्तियों को मैं अपने ओर से कुछ बदलाव कर आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूं, जिनका नाम है गुलजार। गुलजार साहब ने इन पंक्तियों को जयपुर में एक लिटरेचर फेस्टिवल के दौरान बूढ़ी माँ पर सुनाया था। मैंने अपने ओर से उन पंक्तियों में माँ के साथ पिता को भी जोड़ा है। हालांकि मेरी इतनी हैसियत नहीं, मेरी इतनी औकात नहीं कि मैं इतनी बड़ी देश की हस्ती परम आदरणीय गुलजार साहब के द्वारा लिखी पंक्तियों के साथ छेड़छाड़ कर सकूं, क्योंकि मैं समझता हूं कि मेरा वजूद उनके पांव के नाखून के बराबर भी नहीं। लेकिन पता नहीं क्यों मेरे अंत हृदय से एक आवाज आई कि इन पंक्तियों में मां के साथ साथ पिता को भी दर्शाया जाना चाहिए। दरअसल मेरी नजर में मां का रोल, माँ की महानता, माँ की तपस्या को तो हमें उसके जीते जी ही पता चल जाता है, लेकिन पिता का प्यार, उनका त्याग, पिता के दिल की गहराइयों में छिपी टीस, उस टीस का हमें ना जाने क्यों उनके जाने के बाद ही एहसास होता है। आशा करता हूं कि हर दिल अजीज आदरणीय गुलजार साहब की शान में यदि मुझसे कोई गुस्ताखी हो जाए तो वह मुझे क्षमा करेंगे। दोस्तों, इस छोटी सी कविता को सुनते हुए अगर आपकी सुंदर आंखों से कुछ अनमोल मोती छलक जाए तो उन्हें छलकने दीजिएगा, रोकिएगा नहीं। कविता इस तरह है। एक जमाना आता है मां बाप की जिंदगी में जब वो कमजोर, नातवा, बीमार और बहुत ही मोहताज हो जाते हैं। ऐसे ही किसी बीमार मां बाप की अपने बच्चों से एक इल्तजा है, एक फरियाद है, जो मैं आपके सामने उसी अंदाज में बताने जा रहा हूं। एक मजबूर मां बाप अपने बिस्तर पर अपने बच्चों से मुखातिब होते हुए कहते हैं, मेरे बच्चों, अगर तुम हमको बुढ़ापे के हाल में देखो, उखड़ी उखड़ी चाल में देखो, मुश्किल माहों साल में देखो, सब्र का दामन थामे रखना, कड़वा है पर घूंट पे चखना, उफ ना करना, गुस्से का इजहार ना करना, हमारे दिल पर वार ना करना, हाथ हमारे घर कमजोरी से कांप उठे और खाना हम पर गिर जाए, हमको नफरत से मत तकना, लहजे को बेजार ना करना, भूल ना जाना इन्हीं हाथों से तुमने खाना खाया था, जब तुम खाना हमारे कपड़ों पर मल देते थे, हम तुम्हारा बोसा लेकर जोर से बस हंस देते थे, कपड़ों की तब्दीली में गर देर लगा दें या थक जाएं, हमको सुस्त और कायल कहकर और हमें बीमार ना करना, भूल ना जाना कितने शौक से तुमको रंग बिरंगे कपड़े पहनाते थे, एक एक दिन में दस दस बार कपड़े तुम्हारे बदलवाते थे, हमारे ये कमजोर कदम जब जल्दी जल्दी उठ ना पाए, हमारा हाथ पकड़ लेना तुम, तेज अपनी रफ्तार ना करना, भूल ना जाना हमारी उंगली थाम के तुमने पाँव पाँव चलना सीखा था, हमारी इन्हीं बाहों के हलके में गिरना और संभलना सीखा था, जब हम बातें करते करते रुक जाएं, खुद को फिर से दोहराएं, टूटा रंग पकड़ ना पाए, यादें माजी में खो जाएं, आसानी से समझ ना पाए, हमको नरमी से समझाना, हमसे मत बेकार उलझना, हमें ना समझाना, उकता कर चिढ़ कर तुम हमको डांट ना देना, भूल ना जाना जब तुम नन्हे मुन्ने से थे,
एक एक कहानी सौ सौ बार सुना करते थे और हम भी कितनी चाहत से हर बार सुनाया करते थे और कुछ दोहराने को जो कहते हैं उसे फिर दोहराया करते थे। घर नहाने में हमसे जरा सी सुस्ती हो जाए हमको शर्मिंदा मत करना, ये ना कहना आपसे कितनी भूख आती है। भूलना जाना जब तुम नन्हे मुन्ने से थे और नहाने से चिढ़ते थे, तुमको नहलाने की खातिर चिड़ियाघर ले जाने का वादा हम करते थे। कैसे कैसे हिलों से तुमको आमादा फिर करते थे। अगर हम जल्दी से समझ ना पाए, वक्त से कुछ पीछे रह जाएं, हम पर हैरत से मत हंसना और कोई फिक्रा ना कसना, हमको कुछ मोहलत दे देना शायद हम कुछ समझ सके। भूलना जाना हमने बरसों मेहनत करके तुमको क्या क्या सिखलाया था, खाना पीना चलना फिरना मिलना जुलना लिखना पढ़ना और इन आंखों में आंखें डालकर दुनिया में शान से जीना आगे बढ़ना। हमारी खांसी सुनकर तुम सोते सोते घर जाग उठो, तुम हमको तुम झिड़की ना देना, ये ना कहना जाने दिन भर क्या क्या खाते रहते हो और रात को खो खो करके शोर मचाते रहते हो। भूलना जाना हमने कितनी रातें तुमको गोद में लेकर टहल टहल कर काटी। अगर हम खाना ना खाएं तो तुम हमको मजबूर ना करना, जिस शय का भी जी चाहे उसको हमसे तुम दूर ना करना। परहेजों की आड़ में हर पल हमको रंजूर ना करना, किस औलाद का फर्ज है हमको पास में रखना खिदमत करना, इस बारे में एक दूजे से खफा ना होना बहस ना करना, आपस में बेकार ना लड़ना, इस जिम्मेदारी से ना डरना, किसको कुछ मजबूरी होगी इस पर तुम इल्जाम ना धरना। घर एक दिन हम कह दे बेटा अब जीने की चाह नहीं है, बेवजह भोज बन बैठे हम, अब कोई हम राह नहीं है। तुम हम पर नाराज ना होना, जीने की ये राह समझना, बरसों जीते जीते आखिर ऐसे दिन भी आ जाते हैं जब जीवन की रूह तो रुखसत दिखने में हो जाती है। जिस्म तो बेजा होता है पर सांस मगर रह जाती है। बेटे कल को तुम जान सकोगे, माँ बाप को पहचान सकोगे, तब के जीवन की इस दौड़ में हमने सब कुछ हार दिया है, लेकिन दामन में जो था वो सब कुछ तुम पर वार दिया है। दिल से दुआ तुमको दी है, तुमको सच्चा प्यार किया है। जब हम मर जाएं हमको रब के हाथों में रख देना और दुआओं की खातिर अपने हाथ तुम उठा देना। हमारे रब से कहना रहम हमारे माँ बाप पर कर दो, जैसे बचपन में हम कमजोरों पर इन लोगों ने रहम किया था। भूलना जाना तुम ये बच्चों, जब तक हम में जान थी बाकी खून रगों में दौड़ रहा था, सीने में दिल धड़क रहा था, खैर तुम्हारी चाही हमने, हमारा हर एक सांस दुआ था, जमी पर बस हमारे बच्चे थे, आसमां पे हमारा खुदा था, जमी पर बस हमारे बच्चे थे, आसमां पे हमारा खुदा था, आसमां पे हमारा खुदा था, आसमां पे हमारा खुदा था।